الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في كلام المجيد والقرآن الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. وقال تعالى: يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يزال من أمتي طائفة منصورين على الحق لا يضرهم من خذلهم. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. سنة ومكرم أبلاد علماء الكرام والإيمان والي بايو اللہ تبارک تعالیٰ نے انبیاء کرام علیہ السلام کا سلسلہ اس دنیا میں جاری فرمایا: رسولا مبشرین و منذرین لئلا یکون للناس علی اللہ حجۃ بعد الرسل. اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے انسانوں کی ہدایت کے لیے انبیاء کرام علیہ السلام کا سلسلہ جاری فرمایا. مبشرین تارک دینے والے بھی اور ڈرانے والے. آگے اللہ پاک ارشاد فرماتے ہیں: لِئَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ عَلَى اللَّهِ حُجَّةٌ بَعْدَ الرُّسُلِ. کوئی یہ نہ کہے کہ ہمارے پاس اللہ کی طرف سے کوئی رسول اور کوئی نبی نہیں آئے تھے، ہم تو ہدایت چاہ رہے تھے. مَا جَاءَنَا مِن بَشِيرٍ وَلَا نَذِيرٍ. نبیوں کو بھیجنے کے بعد بھی مشرکین نے یہ جھوٹے دعوے کیے اور قیامت کے دن بھی کہیں گے کہ ہمارے پاس کوئی رسول اور کوئی نبی نہیں آئے. اللہ پاک اس کو فرماتے ہیں: اللہ یکم علینا. لوگوں کی یہ غلط باتیں اور اللہ پاک کی طرف غلط نسبتیں نہ ہو، اس لیے حضرات انبیاء کرام علیہ السلام کو ہدایت کے لیے دیتے. اس میں جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر نبوت کا سلسلہ ختم پڑ رہا ہے. اب سارے انسانوں کی ہدایت کے لیے اور ساری انسانیت کی بھلائی کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر دیا. کتاب اللہ آپ پر نازل فرمایا اور کتاب اللہ کے لیے وعدہ فرمایا: اس قرآن کو ہم نے ہی اتارا اور ہم ہی اس کی حفاظت کرنے والے. دوسری آسمانی کتابیں تورات اور انجیل اور دوسری جو بھی نازل ہوئی ان کے متعلق یہ نہیں فرمایا، ان کے متعلق فرمایا کتاب اللہ، کہ اللہ پاک کی کتاب کی نگرانی، اس کی حفاظت کی ذمہ داری امتوں پر ڈالی گئی، ان کے ذمہ داروں پر ڈالی گئی. اور اس طریقے سے اللہ تبارک تعالیٰ نے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین جو آیت میں نے آپ کے سامنے پڑھی، اللہ پاک اس میں فرماتے ہیں: اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی. حجۃ الوداع کے موقع پر آخری خطبے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ ارشاد فرماتے، آپ پر یہ آیت نازل ہوتی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم امت کو اس کی بشارت دے. یہ اللہ پاک نے دین کی تکمیل کے لیے انبیاء کرام علیہ السلام کا جو سلسلہ جاری فرمایا، اس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو آخری نبی بنا کر پوری انسانیت کے لیے آئیڈیل اور نمونہ بن جائے. اور اسی لیے قرآن نے فرمایا: لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنۃ. تمہارے لیے حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں بہترین نمونہ. یہ نمونہ جو آپ کی زندگیوں کا ہے، آپ کے ارشادات مبارک، آپ کے کیے ہوئے اعمال اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے صحابہ کرام کا کوئی عمل ہونا کرنا اور آپ کو اس کا علم ہونے کے باوجود انکار نہ کرنا، یہ ہے جناب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین. ایک طرف قرآن کریم کی حفاظت کا اللہ پاک نے وعدہ فرمایا اور آج تک قرآن کریم اسی شان کے ساتھ بات. دوسرے نمبر پر ہمیں یہ حکم دیا گیا کہ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعون. اگر تم اللہ سے محبت کا دعویٰ کرو، اگر تمہیں کامیابی چاہیے
तो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में उसवा भी है और उसवा को कयामत तक हम बाकी रखेंगे अहादीसे मुबारका की शक्ल में। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दीन किताबुल्लाह की महफूज और अहादीसे मुबारका और मसाइले सहीहिया इकाम और हदीस ये दोनों भी अल्लाह पाक ने महफूज फरमाई। ये एक इंतजाम अल्लाह पाक की तरफ से इंसानों की हिदायत के लिए और अब जबकि कयामत तक कोई नबी आने वाले नहीं है इसलिए अल्लाह तबारक तआला ने एक इंतजाम तो ये फरमाया, दूसरा इंतजाम आपकी तालीम को मुकम्मल फरमाए। जिंदगी के किसी भी शोबे में किसी भी आदमी को रहनुमाई चाहिए तो कुरान करीम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात में ये सब मौजूद। ये दूसरा इंतजाम और तीसरा इंतजाम अल्लाह पाक ने ये फरमाया कि हर सही में अल्लाह पाक की तरफ से जब जब भी दीन को जरूरत पेश आ रही लोगों ने अपनी तरफ से दीन की शक्लें बिगाड़ना और बदलना चाहिए अल्लाह तबारक तआला कोई ना कोई मुजद्दिद भेजते और वो ऐसा तजरीदी कारनामा अंजाम देते हैं कि दीन इस्लाम में दाखिल की हुई गलत किस्म की चीज है समाजियात हो आपसी लोगों के अकाइद के एतबार के मसाइल हो लादीनियत हो दुनिया और दुनिया की चीजों की मोहब्बत हद से ज्यादा बढ़ गई है बातिनी एतबार से कुछ फिरते पैदा हुए जो दीन के जाहिर को कुछ और बातिन को कुछ और बदला और इसी तरह मंतिक और फलसफे का जब दीन इस्लाम में ज्यादा रिवाज हो गया तो अल्लाह पाक ने इन तमाम जमानों के अंदर हर एतबार से ऐसे अशख़ास पैदा फरमाए ऐसे लोग पैदा फरमाए जिन्होंने देखे दीन एक जिंदा अमल पैदाइश से लेकर मौत तक के हमारे सारे आमाल और सारे अफाल उसकी हमें रहनुमाई कर दी गई। इसके लिए तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत मुबारक और हदीस मुबारक है ही लेकिन जमाना तुझे तगैयुर पज़ीर है जमाने में तब्दीलियाँ होती रहती है लोगों की सोच व फिक्र बदलती रहती है। इसलिए जब जब भी किसी जमाने में किसी भी बातिल तहरीक ने बातिल जमातों ने बातिल तंजीमों ने इन इस्लाम की असली शक्ल को बदलना चाहा अल्लाह तबारक तआला ने हर जमाने में ऐसे लोग पैदा फरमाए जिन्होंने किसी की परवाह किए बगैर हक बात को लोगों के सामने वाज़ह फरमाया। आपके सामने मैंने रिवायत पढ़ी ला इज़ाल फारिकुम मिन उम्मती मंसूरीन अलल हक कयामत तक मेरी उम्मत में एक जमात और एक गिरोह ऐसी रहेगी जो हक के ऊपर रहेगी अल्लाह पाक की तरफ से उनकी नुसरत की जाएगी। ला यज़ुरुहुम मन ख़ज़लहुम जो इसको रुसवा करना चाहेंगे जाहिर अस्बाब और कोशिशें करेंगे ये बंदों की अपनी कोशिश है लेकिन इज्जत और मिल्लत का नक्शा अल्लाह पाक के यहाँ दूसरा। इसलिए ये मिल्लत के नक्शे बताते रहें बनाते रहें अल्लाह पाक फरमाते हैं ये जो जमात होगी उसमें से किसी की परवाह नहीं करे अंबिया किराम अलैहिम सलाम को साहिर मजनून काहिन बहुत कुछ कहा है। हज़रत उमर इब्न ख़त्ताब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन मैं इस्लाम नहीं लाए थे इससे पहले का किस्सा सुना है मैं हरम शरीफ में आया मेरे आगे आगे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ ला चुके और आप नमाज में मशगूल थे कुरान करीम पढ़ रहे और कुरान करीम अरबी जबान में है और हज़रत उमर की लुग़त कुरैश में है वो इसको समझते थे। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अपने दिल में सोचा कि ये सारी बातें तो किसी शायर की मालूम है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज में पढ़ रहे हैं वमा हुवा बिकौली शायर। हज़रत उमर के दिल में सोचते हैं कोई काहिन होगा जो गैब की खबरें इनको बतलाता होगा ज्योतिषी और इस तरह के लोग होंगे। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आए पढ़ी वमा हुवा बिकौली शायर ये हमारे नबी काहिन नहीं मान तभी नमत रौकने का लमजनून आप पर जुनून के दावे किए गए पुराने नबी ने इसको रद्द पढ़ा। तो कहना यह है कि अल्लाह तबारक तआला कयामत तक ऐसी उम्मतों को ऐसी जमातों को पैदा फरमाएंगे जो इस दीन हक को उसकी असली शक्ल में बाकी रखने की कोशिश करें और उसके लिए अल्लाह पाक का गैबी निज़ाम ऐसे चला। सबसे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला का ज़माना अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से रुख्सत हो रहे हैं और एक जमात ज़कात देने से इनकार कर तो एक बड़ी जमात मुर्तद हो जाती है यमन के इलाकों में यमामा के इलाकों में। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये खलीफा अबू बकर सिद्दीक लोगों ने ज़कात देने से इनकार किया और दलील भी पेश की कि कुरान में है खुद मिन अव्वालिहिम सदक़तन
अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म था, अबू बकर को नहीं, ये झूठे बहाने करके इन्होंने इनकार किया। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने फरमाया कि जो हुजूर के जमाने में एक ऊंट की रस्सी की अगर ज़कात देता था वो भी मैं इससे वसूल करूँ। और ये जुमला फरमाया अयुन कसुद्दीन व अना हय्युन, मेरे जिंदा होते हुए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में कोई कमी पैदा हो मैं ऐसा हरगिज़ नहीं हो जाऊँ। हजरत उसामा का लश्कर जा रहा है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इंतकाल की खबर मिलने पर वापस आ रहे लाया गया। और फिर उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक इनको भेज रहे हैं, सहाबा के मशवरे हो रहे हैं, सहाबा के नाम फरमाते हैं कि मदीना पर सहार की तरह लोगों की अलगार और आप मौके पर इस्लाम का एक बड़ा लश्कर शाम की सरहदों पर भेज रहे हैं, लंबा इलाका दूर का है, मदीना खाली हो जाएगा और दुश्मनों को मौका मिलेगा हमला करने। हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने फरमाया अल्लाह के रसूल का तैयार किया हुआ लश्कर अबू बकर की हैसियत नहीं है कि वो इसको रो, ये लश्कर यहाँ से रवाना हो। अल्लाह पाक की गैबी मददें आई, जो मदीना पर हमला करना चाह रहे थे उनके दिल में अल्लाह पाक ने ये रौब डाल दिया कि इतनी बड़ी जमात इनके पास है कि ये तो बाहर लड़ने के लिए जा, मदीना का पहले इंतजाम किया होगा और उसके बाद ही तो दूसरी जगह रवाना किए। हजरत उसामा वापस आए सही सलामत अल्लाह पाक की तरफ से पता के साथ, ये हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु की दूर की निगाहें। इसलिए अल्लाह पाक ने उम्मत के लिए फरमाया युरीदून लियुत्फिकू नूरल्लाहि बिअफवाहिहिम, अल्लाह पाक के नूर को अपनी फूकों से बुझाएं। सूरज की रोशनी को देखे आदमी अपनी फूक से नहीं खत्म कर सकता, ये तो एक मादी और हिस्सी चीज है। अल्लाह का लाया हुआ, अल्लाह का भेजा हुआ दीन और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लाया हुआ दीन, इसको ये किस तरीके से तब्दील कर सकते हैं। अल्लाह पाक ने इन कलिमात में इसकी तरफ इशारा फरमाया कि ये अपने फूकों से बुझाना चाहते हैं और वल्लाहु मुतिम्मु नूरी, अल्लाह पाक अपने नूर को मुकम्मल करना चाहते हैं। जिस वक्त आयतें नाजिल हो रही थी उस वक्त भी ये कोशिशें और कयामत तक ऐसी कोशिशें चलती रहेंगी। अल्लाह तबारक तआला ने ये इंतजाम उम्मत के लिए फरमाया कि जब जब भी नाखुशगवार हालात ऐसा लगे कि ये उम्मत इस फितने को इस परेशानी को बर्दाश्त नहीं कर सके और अचानक अल्लाह पाक की तरफ से ऐसा गैब का निजाम कायम होता है कि ये उम्मत संभल जाए। हजरत अबू बकर सिद्दीक के बाद हजरत उमर और खुलफाए राशिदीन का दौर पूरा हुआ और फिर उसके बाद बनी उमैया की सल्तनत कायम। उसमें फिर दुनिया मादा और मादियत की चीजें, दुनिया की जाहो जलाली, अरबी असबियत और अपने आप को बड़ा समझना, जाहिलियत की जो चीजें हैं ये आहिस्ता आहिस्ता आ रही हैं। और इस्लामी सल्तनत पर खुलफाए बनी उमैया की मौजूदगी में दीन इस्लाम की शक्लें आहिस्ता आहिस्ता बदलने की कोशिश। अल्लाह तबारक तआला ने उस मौके पर हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह को खिलाफत पर लिखा है। ये दोस्तों और बुजुर्गों को समझना है दीन की हिफाजत के लिए उसने जब वादा किया है तो अपने वादे को वो किस तरह पूरा कर। जाहिली असबाब में किसी तरह ये नहीं हो सकता था कि हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह मुसलमानों के खलीफा, वो मदीना मुनव्वरा के गवर्नर जरूर थे, इनके तकादार भाई थे हिसाम इब्न अब्दुल मलिक और सुलेमान इब्न अब्दुल मलिक, उनकी हुकूमत में आप मदीना मुनव्वरा के सिर्फ गवर्नर रहे और तबीयत में खाना पीना रहना सहना ये पूरी जिंदगी तायुस वाली थी, आराम के नक्शों वाली, उसको लगाकर निकलते थे तो इतनी महंगी होती थी कि लोग समझ जाते थे कि यहाँ से उमर इब्न अब्दुल अजीज गुजरे। ऐसी जवानी की जिंदगी गुजारने वाले इधर इस्लामी खलीफा सुलेमान इब्न अब्दुल मलिक जो हुकूमत पर बैठा हुआ है और वो अपने बेटे को अपने बाद हुकूमत पर बिठाना चाह रहा है, लेकिन इत्तेफाक था कि उसके बच्चे छोटे, एक बड़े मुहद्दिस हजरत रजा इब्न हय्या रहमतुल्लाह इनसे मशवरा लिया कि मेरे बच्चे छोटे छोटे हैं और मुझे दुनिया से जाने का वक्त महसूस हो रहा है, करीब है, तो मेरे बाद क्या हो। हजरत रजा इब्न हय्या रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि एक नौजवान आपका तकाजात भाई ये अब्दुल मलिक के मरवान के बेटे थे, उसी में अब्दुल मलिक भी था और उसी के अंदर आपके वालिद उमर इब्न अब्दुल अजीज, ये जो अब्दुल अजीज है ये भी मरवान के था, तो ये अपने तकाजात भाई में से एक को आपके पास खलीफा बनाओ, इस सिलसिले की हजरत रजा रहमतुल्लाह अलैह ने मशविरा दिया और उसकी समझ में आया। इस तारीखी मौके पर मुहद्दिसीन और सुर्रा
और इस्लामी तारीख लिखने वाले लिखते हैं कि बनी उमैया के अंदर जो खराबी और बर्बादी आ गई, उम्मत को 100 साल पूरे हो रहे हैं, निन्नाम जो हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज रहमतुल्लाह अलैह खलीफा बनाए गए, और 101 हिजरी में आप दुनिया से रुखसत हुए 2 साल ही हैं, लेकिन अल्लाह तबारक तआला ने आपके जरिए जो कारनामा अंजाम दिलवाया, 2 बड़े कारनामे अंजाम दिए, 1 तो इल्म हदीस जिसकी किताबत बाकायदा लोग इंफिरादी तौर पर करते थे, अलग अलग तौर पर आपने सारे मुहद्दिसीन को जमा करके फरमाया जिसके पास जो ज़खीरा हो वो सब तैयार करे ताकि हम अहादीस मुबारका की अच्छी तरह तकमील करें। तो जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमली जिंदगी, कौली जिंदगी, उमर इब्न अब्दुल अज़ीज़ ने उसकी हिफाजत का बेड़ा उठाया। और दूसरा बड़ा काम ये किया कि बनी उमैया ने हुकूमत में बैठ कर इस्लामी बैतुल माल से जो नाजायज चीजें ली, आपने उन सबको इस्लामी बैतुल माल में जमा करवाया, और फिर अल्लाह पाक ने आपके जरिए इल्म हदीस को भी आगे बढ़ाया, और अल्लाह पाक ने दीन इस्लाम की वो शक्लें वापस आ गई जो सहाबाए किराम के जमाने में। तो बतलाना यह है कि बज़ाहिर असबाब को ऐसे नहीं, हजरत अबूबकर सिद्दीक के जमाने में भी परेशानी हुई, लेकिन अल्लाह पाक ने गैब से तफक्कुल फरमाया। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज का आना ये भी अजीब गरीब एक किस्म का इस्लाम का मौजूदा है, आप आए और सारी बुराइयों को आपने 2 साल में खत्म करना। अल्लाह तबारक तआला ने इस तरीके से आपके जाने के बाद खुलफाए बनू अब्बासिया की 132 हिजरी में इनकी तारीख शुरू होती है, इनकी हुकूमत आई। खुलफाए बनू अब्बासिया के दौर में भी दुनिया और दुनिया की चीजें और उसकी रेलवेल बढ़ती जा रही, और उसी में एक अकल परस्तों का एक गिरोह और एक जमात तैयार हुई जिनको मौतजिला कहा जाए। इस जमात ने दीन इस्लाम को अकल की ही मैयार और अकल की ही कसौटी से ही मापना था, और अजीब वरीब नई नई चीजें दीन इस्लाम में दाखिल कर दी, अकल के जरिए ऐसे ऐसे इस्तदलाल और ऐसे एतराज दीन पर किए, एक हंगामा खड़ा हो गया, मुहद्दिसीन परेशान है। उस मौके पर अल्लाह पाक ने इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह, चार हमारे जो अइमा है उनमें से हजरत इमाम इब्न अहमद आखिरी, अल्लाह पाक ने इनको तौफीक दी और मौतजिला के मुकाबले में आप डट कर खड़े हो गए। मौतजिला की मदद खुलफाए वक्त कर रहे थे मामून, और फिर उसके बाद उसके जो भाई आए इन सब ने हजरत इमाम अहमद इब्न हंबल रहमतुल्लाह अलैह को जुल्म किया, लेकिन आपने एक ही दलील पेश की, कुरान और हदीस से ये लेकर आओ कि कुरान मखलूक, कोई दूसरी दलील दुनिया में मुझे नहीं चाहिए कुरान और हदीस की, और ये नहीं पेश कर सकते। लेकिन सिद्दीक खलीफा के कहने पर आप पर जुल्म और ज्यादती, उसी मौके पर आपके इंतकाल के बाद अल्लाह तबारक तआला ने एक शख्स को जिसकी 40 साल जिंदगी मौतजिली होने में ही गुजरी, जो दीन इस्लाम में अकल ही की दलीलों से काम करता है, वही इलाही पर जिसको इश्कार था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात की कुछ चीजों पर इश्कार था और हर चीज अक्ल की कसौटी से परखना चाहते थे, अल्लाह पाक ने उन्हीं में से एक शख्स हजरत अबुल हसन अशअरी रहमतुल्लाह, अल्लाह पाक ने इनको तैयार किया। 40 साल तक जो मौतजिली रहे और फिर वहां की जामे मस्जिद में गए बगदाद की, और आपने खुतबा दिया कि जो मुझे जानता है वो जानता है कि मैं एक मौतजिली आलिम, लेकिन मुझे मौतजिला की दलाई में कुरान और हदीस की कोई मुआफ़त नजर नहीं आई, मेरी समझ में नहीं आया, इसलिए मैं उसको छोड़कर अहले सुन्नत व जमात में दाखिल होता। ये दोस्तों और बुजुर्गों उसी के घर से, अल्लामा इकबाल ने जो फरमाया, फातबा मिल गए काबा को सनम खाने से, बुध खाने से अल्लाह का फातबा हजरत उमर वहीं से, और भी दूसरे सहाबा खालिद इब्न वलीद उमर बिन आस अल्लाह पाक ने वहां से उठाया, और इन सब हजरात को इस्लाम की बड़ी शख्सियात सहाबाए किराम बनाया, और अल्लाह पाक ने ईरान रोम मिस्र ये सब इनसे पता करवाया। ये अल्लाह पाक बतलाते हैं कि मैं अपने दीन की हिफाजत किस तरीके से करता हूँ, असबाब जाहिरी सारे नामुवाफिक हो लेकिन अल्लाह पाक की तरफ से उसका इंतजाम होता है। उसी सिलसिले में मुझे आपसे अर्ज करना है, ये तो एक लंबी तारीख है, 1400 साला 5वीं सदी हिजरी उसका आखिरी दौर है, और 470 हिजरी में हजरत अब्दुल कादिर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह गिलान में जो अज़रबैजान और ईरान की बॉर्डर पर आया, वहां अल्लाह पाक ने आपको पैदा किया, और 17-18 साल की उम्र में आप इल्म हासिल करने के लिए निकल रहे। हजरत मौलाना मुफ्ती मोहम्मद तकी साहब दामत बरकात फरमाते हैं कि 488 हिजरी में हजरत अब्दुल कादिर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह तालिबे इल्मी की तालिबे इल्माना शक्ल में बगदाद में दाखिल हुए, और उसी साल
एक बहुत बड़े आलिम हजरत इमाम गजाली रहमतुल्लाह, ये दुनिया और दुनिया का फलसफा सब कुछ जानते थे, कुरान और हदीस के भी माहिर थे, लेकिन इमाम गजाली को दिल में कसक महसूस होती थी कि वो मोहब्बत जो अल्लाह पाक से मुझे होनी चाहिए ये मेरे उलूम मुझे वहां नहीं पहुंचा। तो आप तलाश कर रहे थे शेख वक्त को और इमाम अल-हरमैन अल्लामा ज़ुवैनी की खिदमत में पहुंचे और अल्लाह पाक ने फिर आपके जाहिर तो था ही बातिन को भी तब्दील कर दिया। ये इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह सन 788 हिजरी में बगदाद को छोड़ रहे हैं और उसी बगदाद में अल्लाह पाक अपने और बंदे को तालीम इल्माना शक्ल में दाखिल फरमाते हैं, यही हजरत शाह अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह। हम लोगों ने उनकी करामतों से ही इनको बड़ा समझा है। करामतुल औलिया हक़ुन, ये हम सब के यहाँ हक अपने सुंदर जमात अल्लाह की किसी नेक और सारे बंदे कोई खिलाफ़े आदत की तालीम हो जाए, अगर वो दीन के ऊपर बाकी है तब तो उसको करामत करेंगे, और अगर कोई धोखा देते हुए कुछ सौबदाबाजी करता है, गलत किस्म की चीजों को गलत मनसूख करके कहता है तो ऐसे का इस्तेदराज है, अल्लाह पाक की तरफ से ऐसों को दील दी जाती है, ये करामत नहीं। खैर, तो हजरत साहब अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को अल्लाह पाक ने एक बुजुर्ग जा रहे हैं बगदाद छोड़कर और दूसरे बुजुर्ग बगदाद में आ रहे हैं। बगदाद उस वक्त मुसलमानों की हुकूमत का सबसे बड़ा मरकज, खिलाफत का मरकज पहले मदीना मुनव्वरा रहा, फिर कूफा गया और फिर उसके बाद कमी कमे हजरत मुआविया के जमाने में हुआ और फिर बनू अब्बास आए तो बगदाद उन्होंने मरकज बनाया। ये बगदाद तजारती भी मरकज था, हुकूमत का भी मरकज, यानी इक्तिसादी राजधानी भी वही था, इकोनॉमिक पूरा का पूरा कारोबार वहां। शाह अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह उसी मातियत से तकलीफ ले गए, एक महासिल कर रहे, एक बुजुर्ग मिले, उन्होंने जुमला कहा बगदाद लैसु मन बिलो अब्बास, ये बगदाद आबिदों और जाहिदों का शहर नहीं है, ये तो दुनिया और दुनिया कमाने वाले दुनिया की बातें करने वालों का। लेकिन अल्लाह पाक ने हजरत शाह अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को उसी बगदाद का बना दिया और वहीं फिर आपने लोगों पर अपना फैज पहुंचाया। 7 साल तक मुसलसल कुरान और हदीस का आपने दर्ज दिया और इस तरीके से आपके उलूम ताजा तसव्वुफ की दुनिया में भी थे, लेकिन आप जो असबाब कराते थे कुरान और हदीस के बहुत सारे हमारे भाई को नहीं जानते। ये मादियत का दौर था बगदाद के अंदर, दुनिया और दुनिया की चीजें, अल्लाह पाक ने वहां हजरत साहब अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह को पैदा फरमाया और वहां पहुंचाया जिलान से, और अब 7 साल तक मुसलसल आपने दर्स तदरीस और वाज़ नसीहत से हजारों लोगों को दीन इस्लाम में पहुंचाया। जो गुनहगार थे इनको तौबा की तौफीक नसीब हुई, जो गैर मुस्लिम थे यहूद और नसारा उनको अल्लाह पाक ने ईमान की तौफीक। हजरत हाफिज़ इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि जितने मौजज़ात हजरत साहब अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के ताबीर हुए, बहुत कम औलियाए किराम ऐसे हैं जिनसे मौजज़ात का सुनी। लेकिन दोस्त और बुजुर्गों, इनके वालिद की हलाल कमाई से वाला किस्सा लंबा है, किस तरीके से अल्लाह पाक ने आपकी वालिदा की परहेजगारी, आपके नाना की परहेजगारी, ये सब की परहेजगारी के साथ आपको सही इल्म मौजूद। एक मरतबा आप गुजर रहे थे रास्ते में, ऊपर से आवाज आई कि मैं तुम्हारा परवरदिगार रब हूं और मैंने आज से तुम्हारे लिए हर हलाल हराम चीज को हलाल कर दिया। ये जुमला ऊपर से बदली में से निकला, अब्दुल कादिर मैं तुम्हारा खुदा हूं और आज से मैंने हर हराम चीज तुम्हारे लिए हलाल कर दी। आपने फौरन पढ़ा ला हौला वला कुव्वता इल्ला और फिर वो शैतान थक गए। जाते जाते उसने कहा कि अब्दुल कादिर तुम्हारी इल्म ने तुम्हें बचाया। आप फरमाते हैं कि मेरे इल्म ने अल्लाह के फजल ने बचाया। हजरत साहब अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह से पूछा गया कि आपको कैसे महसूस हुआ कि ये शैतान, फरमाया कि जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दीन मुकम्मल हो गया, अल्यौम अकमलतु लकुम दीनकुम, अल्लाह पाक ने फरमाया और हुजूर की सिफत का बताया कि इल्लु लहुम तय्यिबात व युहर्रिमु अलैहिमुल खबाइथ, पाकीज़ा और अच्छी चीजों को आप हलाल फरमाते हैं और गंदी चीजों को आपने हराम। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ ले गए तो दीन मुकम्मल नाजिल हो चुका है, हलाल चीजें भी वाज़े है और हराम चीजें भी साफ। अब अब्दुल कादिर के लिए कोई हराम चीज को हलाल करे ये कौन हो सकता है? ये शैतानी कुव्वतें हैं जो वलवला लेकर आई। अब्दुल कादिर समझ रहा है खत्म नबूवत, ये बरकत है खत्म नबूवत की कि कोई कैसा भी दावा करे, कोई महजबियत का शकीलियत के दावे करते रहे लेकिन इससे कोई फर्क पड़ने वाला नहीं। जनाब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत अल्लाह पाक ने आखिरी मोहर लगा ली,
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए वो खातम नबीयीन फरमा दिया। हदीस शरीफ में भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नबूवत का एक पूरा महल था और एक ईंट बाकी थी, वो आखिरी ईंट में इन्ना रिसालत व नबूवत कदिम कता, रिसालत और नबूवत दोनों अल्लाह पाक की तरफ मुकम्मल हो गई, वला रिसालत बाद वला नबूवत बाद। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं मेरे बाद अब कोई रसूल और कोई नबी नहीं। तो साहब अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ये समझ रहे थे कि खत्म नबूवत के बाद इंसानों के हाथ में हलाल और हराम की डोरी नहीं रखी अल्लाह पाक के पास। अल हलाल बैन व अल हराम बैन व मा बैनहुमा सुबह, ये सारा हुक्म वाज़ेह हो चुका। ये हजरत साहब अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह दोस्तों और बुजुर्गों ये समझना चाहिए कि ये बुजुर्गों को अल्लाह पाक ने भेज कर जब जब किसी जमाने में कोई खराबी पैदा हुई अल्लाह पाक ने कहीं इमाम गजाली को पैदा फरमाया, कहीं इब्न अब्दुल सलाम को, कभी इब्न तैमिया को, और इनके जो नाम भी अबू हसन अशरी, इमाम अहमद इब्न हंबल, कुरान और हदीस की हिफाजत के लिए मुहद्दिसीन की एक जमात और फिका की हिफाजत के लिए फुकहाए किराम की जमात अल्लाह पाक ने तैयार कर दी कि दीन मुकम्मल हो चुका है हर एतबार। इसलिए ये हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की जिंदगी मुझे और आपको ये नसीहत करती है कि हमारे अल्लाह पाक की तरफ से इतना बड़ा दर्जा जो मिला इसकी वजह हलाल कमाई है, सच बोलना है और दुनिया की चीज़ों को दुनिया समझकर बरतना और इस्तेमाल करना है। ये अल्लाह पाक ने हजरत अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह की मवाइज भी है, नसीहतें भी है, उन सब में दुनिया से दूरी और आखिर की तरफ मुतवज्जे होने की तरगीब है। अल्लाह पाक से दुआ है कि अल्लाह तबारक तआला हम सबको भी आपकी तालीमात पर अमल करने की तौफीक नसीब फरमाए। आमीन व आमीन दावा नान।